हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर वीवो मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है या नहीं आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए वॉल्यूम दिया है, चेक कर लेना वॉल्यूम कम तो नहीं है। अगर इस तरीके से कम रहेगा तो भी साउंड कम आएगा, तो आप इसे फुल कर लेना इस तरीके से। तो देखिए हमने फुल कर दिया। यहाँ से अगर कोई प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। इतना कर लेने के बाद वापस आते हैं बैक। अगर ऐसा करने पर सही नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर आ जाना है नीचे। तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। देखिए इस पर क्लिक करने से क्या होगा, आपके मोबाइल की जो सेटिंग रहेगी वो रीसेट हो जाएगी, नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगी और जो प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी और आपके फ़ोन में कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है और मोबाइल के लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड जो रहेगा उसे डालकर ओके कर देना है। अब देखिए बैक आते हैं। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में आना है, सर्च बार में क्लिक करके यहाँ पर टाइप करना है रीसेट। जैसे रीसेट टाइप करेंगे तो रीसेट ऑल सेटिंग्स नाम का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से आप कर सकते हैं रीसेट ऑल सेटिंग्स पर क्लिक करके। इतना जैसे ही कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर आप चाहें तो स्विच ऑफ करके स्विच ऑन भी कर सकते हैं। फिर जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी, आपका फ़ोन ठीक हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।